भी खुद को भी और अपने बच्चों को महंगी महंगी अद्वियात से और डॉक्टर से बचाएं। सर्दी के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और फ्लू का बेहतरीन इलाज। 5 मिनट की रेसिपी है, बहुत ही आसान सी, घर पे बनाएं और दवाइयों से जान छुड़ाएं और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये मेरी बहुत पुरानी तजर्बाशुदा है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और उसके बाद हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा फीडबैक। चलें जी, बनाते हैं रेसिपी। नाज़रीन सामीन, आज की रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार। ये है एक किस्म की बेहतरीन एंटीबायोटिक जो आजकल के मौसम में बहुत ज़रूरी है। आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी कुछ भी है, बड़े बच्चों सब के लिए ये इफ़ेक्टिव है और बहुत आजमूदा है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें और फिर हमसे फीडबैक शेयर करें। इसके लिए 3 अदद मैंने सब्ज़ इलायचियाँ ले ली, आधा इंच अदरक का जो है उसको काट लिया, ये 5 अदद लौंग ले लिए, ये थोड़ी सी दालचीनी ले ली और 1 अदद लीमू ले लिया। इधर हमने ले लिया 2 कप पानी। सबसे पहले इसके अंदर लीमू को निचोड़ेंगे और साथ में छिलके को अंदर शामिल कर देंगे। बाकी चीज़ों को भी इसके अंदर डाल देंगे। 6 से 7 मिनट इसको हम पकने देंगे और उसके बाद हम इसको, मैं आपको बताता हूँ मज़ीद हम क्या करेंगे। फौरन बात यह है कि इसके ऊपर ढक्कन लगा के रखना है ताकि इसका एसेंस इसके अंदर जाए। ये जी हमारे 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसको उतार लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे। इसके नीचे मैंने फ्लेम बंद कर दी है। इसको अभी हम ठंडा होने देंगे ताकि जब ये नीम गर्म रह जाए तो फिर इसका अगला प्रोसेस करेंगे। अभी हम छान लेंगे। हम शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून हनी। ये 1 बड़े कप के अंदर हम शामिल कर रहे हैं। बच्चों के लिए आप इसके अंदर जो है ना वो थोड़ी चीनी इसमें जायका शामिल कर सकते हैं ताकि ये उनके लिए अच्छा टेस्टी हो जाए। बड़े इसको ऐसे भी पी सकते हैं। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।